इंडियन रेलवे को भारत की लाइफलाइन भी कहा जाता क्योंकि इसका जाल देश के कोने कोने तक फैला हुआ है। इंडियन रेलवे लगभग 175 साल पुरानी सेवा है जो कि आज भी यात्रा के लिए लोगों की पहली पसंद बनी हुई है। भारत में इंडियन रेलवे की पहली ट्रेन रेड हिल रेलवे थी जो सन 1837 में तमिलनाडु के रेड हिल्स से लेकर चिंताडीपेट पुल तक चलती थी। इस ट्रेन के निर्माण के श्रेय ब्रिटिश इंजीनियर सर आर्थर कॉटन को दिया जाता है। इस ट्रेन का उपयोग मुख्य रूप से ग्रेनाइट परिवहन के लिए किया जाता था। आपको ये जानकारी कैसी लगी रेलवे की, नीचे कमेंट कर जरूर बताएं।